الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات سامعین محترم، سلسلہ کلام مسلسل اور مربوط ہے، لیکن ابھی یہ ایک پرچہ کسی مومن نے حوالے کیا ہے، چونکہ یہ گھر سے باقاعدہ سوال لکھ کے لائے ہیں تو ان کا حق ہے کہ اس کے متعلق دو چار جملے عرض کر دیے جائیں۔ اس میں دو باتیں سلسلے گفتگو سے منسلک پوچھی گئی ہیں۔ ایک سوال تو یہ ہے کہ مولانا صاحب، آپ کے فرمان کے مطابق جب امام حسین مکہ سے کربلا کے لیے روانہ ہوئے تو آپ کے ساتھ مکے سے لوگ شامل نہیں ہوئے تھے، جبکہ مختلف کتابوں میں موجود ہے کہ امام حسین کے ساتھ لشکر شامل ہوا تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میرے محترم دوست کا ذریعہ اطلاع کیا ہے۔ مکے سے چلتے ہوئے امام کے ساتھ کوئی لشکر، کوئی جماعت شامل نہیں ہوئی تھی، سوائے ان افراد کے کہ جو امام کے ساتھ مدینے سے آئے تھے، خاندان کے افراد۔ مکے والوں نے آ کر امام کو روکا ضرور ہے، مشورہ دیا، جناب عبداللہ ابن عباس موجود تھے جو ایک طرح سے خاندان کے بزرگ تھے، حضرت علی علیہ السلام کے چچا زاد بھائی ہیں، عبداللہ ابن عباس شاگرد بھی ہیں، اور یہ آئے تھے۔ انہوں نے آ کے بڑی محبت سے یہ کہا تھا کہ حسین، اگر آپ کا مرتبہ بیچ میں حائل نہ ہوتا تو میں آپ کو، یعنی ایک بزرگ کی حیثیت سے انہوں نے یہ جملہ کہا، شاید آپ لوگوں کے ذوق پہ گرا گزرے، کہ انہوں نے کہا کہ میں تمہیں گردن سے پکڑ کے یہاں بٹھا لیتا اور تمہیں جانے نہ دیتا۔ یہ محبت کا تقاضا تھا کہ نہ جانے دیا جائے، لیکن امام علیہ السلام نے اس کے باوجود اپنا ارادہ سفر جاری رکھا۔ تو مکے سے آپ کے ساتھ کوئی شامل نہیں ہوا تھا۔ میں نے عرض کیا کہ صرف دو آدمی جو قاصدان کوفہ تھے، جناب سعید ابن عبداللہ نبی اور جناب مسر ابن قیس سیدابی، یہ دو شخصیتیں تھیں جو کوفے سے آئے تھے۔ امام حسین علیہ السلام نے روک لیا تھا کہ اب میں اگر کوفے کی طرف جاؤں گا تو میرے ساتھ چلنا۔ بس یہ دو آدمی ہیں جو اضافہ ہیں امام کی جماعت میں، باقی صرف بنی ہاشم کے افراد ہیں یا گھر کے غلام ہیں۔ آٹھ غلام تھے امام کے ساتھ، یہ حضرات تھے کہ جو یہاں سے روانہ ہوئے، اور ان میں بھی بنی ہاشم کے تمام افراد نہیں تھے۔ جناب اون محمد، ابھی جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے کے قریب سے گزر کے آگے بڑھ جائیں گے تو وہاں پر آ کے ان کے ساتھ شامل ہوں گے، بنی ہاشم کے بھی پورے افراد ابھی شامل نہیں تھے۔ تو یہ تو غلط فہمی کا نتیجہ ہے سوال، اس لیے اس سلسلے میں انہوں نے کہہ تو دیا کہ کتابوں میں لکھا ہے، کتابوں میں ایسی بات نہیں لکھی ہوئی، امام کے ساتھ کوئی لشکر بھی مکے سے روانہ نہیں ہوا تھا۔ دوسرا سوال ضرور اہمیت کا حامل اور متعلق ہے کہ جنگ زمل کے موقع پر جو 2000 صحابی مولا علی کے ساتھ تھے، وہ سقیفہ کے موقع پر کہاں تھے؟ انہوں نے مولا کے ساتھ کیوں نہیں لیا؟
इस सवाल की तवक्को थी कि जहनों में ये उलझन शायद हो, एक सकीफा नहीं, ज़िंदगी के कई मरहलों पर हम ये देखते हैं। पहले ये अर्ज कर दूँ कि जंगे जबल में मौला के साथ सिर्फ 2000 नहीं 2800 2800 असहाब थे जो शामिल थे। तो अब ये कसीर तादाद जो आज यहाँ नज़र आ रही है, कोई इससे पहले नज़र क्यों नहीं आई? एक सकीफा ही नहीं, हम देखते हैं कि ये असहाब हैं जो पिछली हुकूमतों के दरमियान हुकूमत की मुलाजमत भी करते नज़र आ रहे हैं। बहुत से ऐसे असहाब हैं जो उन हुकूमतों की जंगों के दरमियान जो रोम में या ईरान के सरहदों पर जंगें हुई उसमें हिस्सा भी लेते रहे हैं, ख़जाने से वज़ायफ़ भी वसूल करते रहे हैं। तो ये सहाबा कराम, इन्होंने क्यों नहीं जनाब अमीर का साथ दिया? मुख्तसर सा जवाब ये है कि अगर सकीफा बनू साइदा में या उसके बाद अली इब्न अबी तालिब उन हुक्मरानों के मुकाबले में खुद अपने हुकूमत के क़याम का ऐलान करते और उस वक्त कोई साथ न देता तो हम उसको मुजरिम गर्दानते। जब अली खुद खामोश हैं, वो फरीक नहीं बन रहे, तो ऐसी सूरत में जनाब अमीर के साथ देने वाले अगर जनाब अमीर के लिए कोई मौक़िफ़ इख्तियार न करें तो अब उसमें उनका कसूर नहीं है, बल्कि एक रवायत ज़िमनन ईमान के 10 दर्जे, उसमें हज़रत सलमान फ़ारसी 10वें दर्जे पे फ़ाइज़ हैं कमाल ईमान पे। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी उनसे एक दर्जा कम है हदीस रसूल के मुताबिक। लोगों में ये सवाल था कि ये एक दर्जा कम क्यों है, इनके ईमान में क्या कमी है कि वो एक दर्जा कम है? तो उस पर उलमा ने जो जवाब दिया वो ये है कि जब जनाब अमीर अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके खाना अली पर जब हमला हुआ है, खाना सैयदा पर जनाब अमीर को गिरफ्तार करके दरबार में ले जाया जा रहा है बैत तलब करने के लिए, कोई बैत नहीं ले सका अली से, लेकिन लेके गए थे दरबार तक। जिस वक्त जा रहे थे तो उस वक्त सलमान अबू ज़र ग़फ़ारी का हाथ अपने तलवार के कब्ज़े तक पहुंच गया। वो चाहते थे कि तलवार निकालें और इस वक्त जनाब अमीर को गिरफ़्तार करने वाले गिरफ़्तार करके ले जाएं और उनका मुहिब खड़ा हुआ तमाशा देखे, ये उनकी बर्दाश्त से बाहर था। उनका हाथ कब्ज़े तक पहुंच गया, अचानक सलमान फ़ारसी का हाथ आगे बढ़ा, अबू ज़र तुम्हें अपनी तलवार का ध्यान ना रहा है, ये नहीं देखते कि अली खामोश है? इमाम का तर्ज अमल क्या है? जब इमाम खुद यहाँ पर खामोश हैं, इस सूरत हाल को कबूल कर रहे हैं, तो अब किसी मुहिब इमाम को इजाज़त नहीं है कि इस सूरत हाल में वो काम करे कि जिसकी इमाम की तरफ से ना इजाज़त हो ना इमाम उस काम की किसी तरह से हिमायत कर रहे हैं। ये बात ज़रा थोड़ी सी, अब मैं क्या अर्ज़ करूँ, साल में पूरे साल भर के बाद मुलाकात हो रही है, अब पिछले साल की तकरीरों का हवाला दूं तो सामईन भी तमाम वो नहीं हैं और ज़रूरी नहीं है कि हाफ़िज़े में वो तकरीरें मौजूद भी हों। एक बड़ी बुनियादी गलती है जिसको हम भूल जाते हैं, खुम्मे गदीर के मैदान में अली को जो मनसब अता किया गया था न वो मनसब खुद रसूल के पास था ना अली उस मनसब के लिए चुने गए थे। कौन सा मनसब? लोग समझते हैं कि रसूल हाकिम मदीना थे, बादशाह मदीना थे, सुल्तान मदीना थे, अब जिसको अपना जानशीन बना रहे हैं उसे सुल्तान मदीना बनना चाहिए। जनाबे वाला, नबूवत में और हुकूमत में बुनियादी फ़र्क है। नबी हुकूमतें कायम करने नहीं आया, सल्तनतें बनाने के लिए नहीं आया, नबी हिदायत इंसानी के लिए आया है।
इसमें कोई शक नहीं कि अहले मदीना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करते थे, बादशाह की भी अतात होती है, हुक्मरान की भी अतात होती है। आम तासुर यही है कि चूंकि लोग अतात गुजार थे, फरमाबरदार थे, हुजूर जो कुछ कहते थे उसके मुताबिक अमल करते थे, तो ये हुजूर की हुकूमत ही रही होगी, तभी सब करते रहे होंगे। जनाब वाला, मदीने के लोग हुजूर की अतात करते थे तो इसलिए नहीं कि रस हुजूर बादशाह थे, हुक्मरान थे या सुल्तान थे। वो अतात इसलिए करते थे कि वो अल्लाह के नबी थे। ये बात यूं वाज़े ना हो तो इस हवाले से समझ लीजिए कि हाकिम की अतात उस मुमलिकत की हुदूद के अंदर होती है जहां हाकिम की हुकूमत होती है। आप पाकिस्तान में हैं तो पाकिस्तान के कवानीन की पाबंदी करेंगे, लेकिन हुदूद पाकिस्तान से निकल जाएं, बावजूद इसके किसके बावजूद भी आप पाकिस्तानी हैं, यहाँ से अमेरिका चले जाएं, यहाँ से बहुत दूर न जाएं, सिर्फ सरहद पार करके ईरान चले जाएं, अफगानिस्तान चले जाएं, या थोड़ा सा समंदर तय करके मुत्तहिदा अरब इमारात वगैरह चले जाएं, रहेंगे तो आप पाकिस्तानी, लेकिन अब यहाँ पर उन कवानीन की पाबंदी नहीं होगी जो पाकिस्तान में आप पे नाफिस थे, वहाँ पर उन कवानीन की पाबंदी होगी जो उस मुल्क में नाफिस थे। हाकिम के कानून सिर्फ अपनी हुकूमत की हदूद में होते हैं, हुकूमत की हद से बाहर निकल के उसका फरमान नहीं चलता। लेकिन नबी का कानून जुग्राफिया का पाबंद नहीं है, मुसलमान जहाँ भी हो वो हुक्म रसूल की अतात करेगा। तो ये ना समझिए कि वो मदीने की सल्तनत थी रसूल के पास, ये शुबा था दरहकीकत अबू सुफियान का, जिसने फतह मक्का के मरहले पर, उससे पहले यानी जब फौज रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आईं और मक्के के बाहर आके उन्होंने क़याम किया, तो अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के चचा रईस मक्का थे, यहाँ के मुअज्जिज़ीन में शुमार होता था, ये भी आए थे। ये शहर के अंदर गए, अबू सुफियान से कहा कि अबू सुफियान अब तुझे चाहिए ये कि रसूल के सामने सर तस्लीम खम कर ले, उनके हाथ पे बैत कर ले, इस्लाम कबूल कर ले, अब कुफ्र की हालत में तेरी बका मुमकिन नहीं, आ तुझे दिखाऊं अपने भतीजे का की शान। लेके कोहे अबू कुबैस पे चढ़ गए, वहाँ से दूसरी तरफ का मंजर नज़र आ रहा था, सामने मुसलमानों का लश्कर आके ठहरा था, 10,000 अफराद का लश्कर, जगह जगह खैमे लगे हुए, शाम ढल रही थी, किसी खैमे में आग जल रही थी, किसी जगह चराग रोशन थे, तो जगह जगह मैदान में चरागां किसी कैफियत थी। उसने वसत देखी, फैलाव देखा, 10,000 आदमी, अगर आप तसव्वुर कीजिए कि हकीकी 10,000 कितने होते हैं तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितने खैमे होंगे। 10,000 के लिए कम से कम 4,000-5,000 खैमे तो लगे होंगे। उन खैमों में जगह जगह चराग रोशन है, आग जल रही है, ऐसा लगा कि पूरे मक्का के इर्द गिर्द इंसान ही इंसान मौजूद हैं। तो उसने कहा था, अबू सुफियान ने कहा था कि तुम्हारे भतीजे की हुकूमत तो बहुत बढ़ गई है, तुम्हारे भतीजे की हुकूमत तो बहुत बढ़ गई है। तो हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब ने दोनों हाथ उसके सीने पर मारे और कहा, बदबख्त, अब भी तो हुकूमत समझता है, ये हुकूमत नहीं है, नबूवत है। ये अतात रसूल नबूवत की वजह से, हुकूमत की वजह से नहीं। इससे ये मसला न अली का है न रसूल का है कि हाकिम वक्त कौन है। क्या हजरत इब्राहिम ने नमरूद का तख्ता उल्टा था? क्या हजरत मूसा ने फिरौन का तख्ता उल्टा था? ये तो इनकी शामत आई थी। हजरत इब्राहिम की सूरत हाल तो ये है कि जलती हुई आग से बच के निकले मुजजा दिखा के, और उसके बाद भी अब चाहते तो उस वक्त बड़ी आसानी से आवाज़ बुलंद कर सकते थे कि देख लिया आपने झूठे खुदा की कैफियत, कि मैं उसके सामने जलती हुई आग से निकला है, ये जलाना चाहता था, मैं बच के जा रहा हूँ। लेकिन हजरत इब्राहिम ने ये नहीं किया, बल्कि अपने मुतालिकीन को साथ लेके शहर इराक़ का उर एक नामी शहर था, या बाबुल कह लीजिए, यहाँ पे ये वाक़या हुआ,
बाबुल नैनवा की सरजमीन को छोड़ा, वहाँ से हिजरत करके फ़िलिस्तीन में जाके आबाद हुए, दर बदर मारे मारे फिरते रहे, भटकते रहे। एक बेटा जाके आबाद कर दिया वादी ज़ीज़रा में, सरजमीन मक्का में, दूसरे बेटे को फ़िलिस्तीन में आबाद किया। खालाजात भाई हजरत लूत थे, उनको लबनान के इलाके में भेज दिया। पूरा ख़ानदान बिखर गया। ये बिखरना कबूल कर लिया, हिजरत कबूल कर ली, बादशाह का तख्ता उलटना कबूल नहीं किया। पूरा मौजू है बुजुर्गान मोहतरम, यही सूरत हाल हजरत मूसा की है। फिरौन दरिया में गर्क हो गया है, हजरत मूसा के साथ 40,000 बनी इसराइल हैं जिनको लेके जा रहे हैं। फिरौन के गर्क हो जाने के बाद हजरत मूसा के रास्ते में क्या दुश्वारी थी कि पलट के आते और तख्त के ऊपर कब्जा कर लेते। एक तो अभी अभी इतना बड़ा मोजज़े का इजहार हो चुका है कि दरिया में रास्ता खुल गया, लोग पहले ही हैबत ज़्यादा खड़े होंगे कि ये कोई मामूली आदमी नहीं। मोजज़ा करामत देखकर हर शख्स आज मरूब हो जाता है, तो उस हैद का इंसान क्यों ना हैरान और परेशान हो जाता। सब बैसर अतात खम कर देते, लेकिन हजरत मूसा अपनी कौम को ले कर सहराए सीना में चले गए। वहाँ भटकते रहे 40 साल तक, न रहने के लिए जगह थी, न खाने के लिए खाना था। ये सब कुछ हजरत मूसा ने बर्दाश्त किया, उनकी उम्मत ने बर्दाश्त किया, हजरत मूसा ने तख्तो ताज की तरफ कदम नहीं बढ़ाया। मुझे कोई तारीख़ नबूवत में 1,24,000 पैगंबर हैं, तारीख़ नबूवत में कोई एक नबी बताइए कि जिसने अपने दौर के साहब इख्तदार के इख्तदार को ख़त्म करके तख्त पर कब्ज़ा किया हो। ये मुसलमानों की यही तो बुनियादी गलतफहमियां हैं कि वो समझते हैं कि इस्लाम एक सल्तनत कायम करने आया था। आज के दौर में भी बाद लोगों के जहनों में यही ख्याल है कि तख्त हासिल हो जाए तो गोया मेराज हासिल हो गई, मकसद इस्लाम हासिल हो गया। जनाबे वाला, तख्त इस्लाम का मौजू कभी नहीं रहा, बल्कि यूँ समझिए, अब इस वक्त मैं इस पर बात करूँगा तो फिर सारी गुफ्तगू इसी हवाले से हो जाएगी। अगर 2-4 जुमलों में कही हुई बातें जहन में आ जाएँ तो वही काफ़ी हैं कि नबी तख्त हासिल करने, सल्तनत कायम करने, बादशाह बनने के लिए नहीं आता। नबी बादशाहतों की, सुल्तानों की, साहिबान तख्तो ताज की पैदा करदा बुराइयों का सद्देबाब करने आता है। वो इस्लाह अहवाल के लिए आता है, वो खुद उस निज़ाम का हिस्सा नहीं बनना चाहता। बल्कि आगे बढ़ के एक बात पेश नज़र रहे कि ये जो हुकूमत है, ये इख्तदार है, ये सल्तनत है, ये कोई खुदा का बनाया हुआ निज़ाम नहीं है। अल्लाह ने इंसान की फितरत में कहीं इस तरह की कैफियत नहीं रखी कि कोई हाकिम हो और हुकूमत करे तब इंसान ज़िंदगी गुजारेगा। अगर ये बात होती तो फिर हाकिम बनाने का कोई निज़ाम भी फितरत की तरफ से आता। जितने निज़ाम कुदरत के अता करदा हैं उसके तमाम अज्जा कुदरत फराहम करती है। ख़ानदान ये कुदरत का दिया हुआ निज़ाम है, इसके अंदर किसी का बाप बनना, किसी का माँ बनना उन सलाहियतों पे मबनी है जो अल्लाह अता करता है। ये इंसान की हासिल करदा सलाहियतें नहीं हैं। लेकिन किसी का बादशाह बनना, हुक्मरान बनना, इस सिलसिले में फितरत ने कोई कायदा, कोई कानून मुकर्रर नहीं किया। आपकी समझ में जो निज़ाम आता है आप उसे अपना लेते हैं, कभी शख्सी हुकूमत को कबूल कर लेते हैं, कभी मौरूसी हुकूमत को कबूल कर लेते हैं, कभी जमहूरी हुकूमत को कबूल कर लेते हैं। ये आपका फ़ैसला है, कुदरत का फ़ैसला नहीं है। इंसान अपने माजी के बाज़ तजर्बात की रोशनी में इस गलतफहमी का शिकार हो गया था कि इंसानी माशरे की खराबियों का सद्देबाब सिर्फ हुकूमत के ज़रिए हो सकता है। इंसान के हुकूक़ सिर्फ हुकूमत दिलवा सकती है। अफराद के हुकूक़ को तलब किए जाने के जितने भी मामलात हैं उसका सद्देबाब हुकूमत कर सकती है। ये इंसान को गलतफहमी हुई, इसलिए उसने किसी हाकिम की अतात कबूल कर ली। मैं तुम्हारी अतात करता रहूँगा, तुम मेरे हुकूक़ की हिफाजत करते रहना। बाज़ सियासी मुफक्किरीन ने, रूसो, हॉब्स, लॉक, ये 3-4 फलसफी हैं इमरानी सियासियात के, वो तो बाकायदा कहते हैं कि इसमें रूसो बड़े बुनियादी शख्सियत है कि जो ये कहता है कि बाकायदा इंसानों ने मुआहदा किया अपने हाकिमों के साथ
कि तुम हमारे हुकूक का तहफ्फुज करो, हम तुम्हारे इख्तदार को कबूल करेंगे। इस तरह हुकूमत वजूद में आई। इसे सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी कहा जाता है, यानी ये गोया इंसानों का फैसला था। हुकूमत का अगर कोई तसव्वुर है तो ये इंसान का अपना पैदा करता है, चाहे वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी हो, चाहे थ्योरी ऑफ फोर्स हो, चाहे डिवाइन राइट की थ्योरी हो, जितनी भी थ्योरियाँ हैं पॉलिटिकल साइंस में कि हुकूमत कैसे वजूद में आई, उन सब का ताल्लुक इंसान से है कि ये हुक्मरान बनाता है। अब उस मौके पर जब इंसान समझता है कि हमारे हुकूक की हिफाजत सिर्फ हुकूमत कर सकती है, अमन व अमान सिर्फ हुकूमत कायम कर सकती है, उस मौके पर अल्लाह ने कहा कि ये मेरी कुदरत का एक चैलेंज होगा कि मैं इंसान को इंसान का ताबे कर दूँ। मैंने जिसे खलीफा अर्जी बना के भेजा है, जिसे कायनात का हाकिम बना के भेजा है, वो इसलिए कि वो दुनिया पर खुदाई करे। अगर वो इंसान की खुदाई के तहत हो गया तो फिर उसने अपने मनसब को छोड़ दिया। इसलिए इंसान को इंसान की हाकमियत से आज़ाद करने के लिए उसने एक नए निज़ाम से मुतारिफ कराया। उस निज़ाम का नाम था दीन। ये दीन जबर के ज़रिए अताअत नहीं करवाता, ये दीन तस्लीम और रज़ा की मंजिलों से गुजार कर इंसान को कानून का ताबे बनाता है। आप जब कितने मौके आते हैं कि जहाँ आप किसी का हक है आप उसको दबा सकते हैं, लेकिन इसलिए रुक जाते हैं नहीं शरीयत ने इससे मना किया है। कितने मौके हैं जहाँ दूसरे का माल आपके तसर्रुफ में हो सकता है, लेकिन हम उसे हाथ नहीं लगाते कि ये अल्लाह रसूल ने मना किया है दूसरे के माल को न छुआ जाए। ज़िंदगी के कितने मरहले हैं कि जहाँ आपके फैसले किसी कुव्वत के नतीजे में नहीं, किसी ताकत के नतीजे में नहीं, बल्कि आपका अंदर से ज़मीर कहता है कि दीन ने मना किया है इसलिए इस काम को ना किया जाए। बस दीन यही चाहता है कि इंसान के उस अंदरूनी कुव्वत को बेदार किया जाए जहाँ इंसान अपने आप को खुद डिसिप्लिन करे, किसी ताकत का मोहताज ना हो। ये अल्लाह के दिए हुए उस इख्तियार की नफी होती कि जहाँ इंसान इंसान पर हाकमियत करता। इसलिए बुजुर्गाने गिरामी हमारे यहाँ दीन का मतलब ही ये है कि बादशाहतों के तो जबर से आज़ादी हासिल की जाए और इंसान खुदा के हुक्म का अपनी मर्जी से ताबे हो। ये बात मैं इससे पहले भी कहता रहा हूँ और फिर दोहरा दूँ कि हुकूमतें नाफिस की जाती हैं, इस्लाम नाफिस नहीं होता। ये मौलवियों की बात, मजहबी मनसब से बोलने वाले मजहबी हुलिये की शख्सियतें वो कहती हैं कि हम दीन इस्लाम को नाफिस करना चाहते हैं, नफाज़ इस्लाम। ये मैं कई मरतबा पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, फिर दोहरा दूँ कि ये दोनों लफ्ज़ नफाज और इस्लाम एक दूसरे की ज़िद हैं। डिक्शनरी के एतबार से, लुगत के एतबार से, अक्ल के एतबार से ये दोनों एक दूसरे की ज़िद हैं। ये तरकीब ही गलत है। मुझे किसी कुरान मजीद में लफ्ज़ नफाज मौजूद हुआ है? नफाज का लफ्ज़ अपने मादे के साथ कुरान में मौजूद है, कई मरतबा इस्तेमाल हुआ है, लेकिन कहीं दीन के साथ ये लफ्ज़ नहीं आया। दीन कायम होता है, नाफिज नहीं होता। नफाज का क्या मतलब है? नाफिज करना, किसी बैरूनी ताकत से किसी शय को किसी पर ठूंसना, ये होता है नफाज करना। इन्फोर्समेंट अंग्रेजी का तर्जुमा है, इसका तर्जुमा जो मुतबादिल लफ्ज़ है इन्फोर्समेंट। इन्फोर्समेंट क्या कि फोर्स अप्लाई करके, फोर्स इस्तेमाल करके किसी चीज़ को राइज करना। जहाँ फोर्स अप्लाई करके कोई चीज़ किसी पे नाफिज की जाए, किसी पे थोपी जाए, उसको कहते हैं नफाज। और इस्लाम क्या है? इस्लाम के मानी है तस्लीम करना, कबूल कर लेना। नाफिज होता है बाहर की कुव्वत से, तस्लीम होता है बातिन के फैसले से। जहाँ नफाज होगा वहाँ तस्लीम नहीं होगा, जहाँ तस्लीम होगा वहाँ नफाज नहीं होगा। ये तो तुमने इन दोनों को मिला दिया कि इसलिए वो हुकूमत का शौक है, चाहते हो तख्त ताज तक पहुँच जाए, अम्बिया और अइम्मा के रास्ते पे चलने की हिम्मत नहीं, इसलिए कहते हो कि ये आसान तरीका है इख्तदार मिल जाए। वो इख्तदार जो नबी और इमाम का होता है वो फौजों का मोहताज नहीं होता, वो कानून नाफिज करने वाले अदारों का मोहताज नहीं होता। तुम जो आज शरीयत के पाबंद हो, वक्त ये गुजर वक्त ये वक्त हो गया, सुबह सवेरे से कुछ खाए पिए बगैर बैठे हुए हो, दुनिया के तमाम वो लज्जतें
जो तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़रूरत है उन सबको छोड़े बैठे हो, ये कौन सी कुव्वत है जो तुमसे ये अमल करवा रही है? भूख तो खाने की दावत दे रही है, प्यास तुम्हें पानी पे बुला रही है, मौसम तुमसे कह रहा है कि अपने सुकून बातचीत को जल्द अज जल्द सुकून पहुँचाओ, ठंडा पानी पियो, लेकिन ठंडा पानी मौजूद है, दस्तरस में है, नहीं पी रहे हो। ये है दीन की ताकत। तो दीन का मैदान अलग है, ये हुक्मरानों की नफी करने आया है, ये बताने आया है कि हम इख्तदार के मोहताज नहीं हैं। अब अगर इख्तदार दीन का मसला नहीं था, अली इब्न अबी तालिब के सामने ये कोई मसला नहीं था कि तख्ते हुकूमत पे कौन बैठा है, तो फिर हम ये क्यों कहते हैं कि जिन्होंने इख्तदार पे कब्ज़ा किया वो गासिब थे? ये हम क्यों कहते हैं जनाब वाला वो गासिब थे अली के हक के नहीं? अली का जो मकाम और मनसब है वो गसब किया ही नहीं जा सकता। भाई खुदा से खुदाई छीनी जा सकती है? नबी से उसकी नबूवत छीनी जा सकती है? तो फिर इमाम से उसकी इमामत कैसे छीन ली जाएगी? इमामत नाकाबिल तकसीम है, नाकाबिल तबादला है और नाकाबिल सलब है, किसी से इमामत छीनी नहीं जा सकती। ये जिस तरह खुदाई एक मुस्तकिल सिफत है, उसी तरीके से नबूवत एक मुस्तकिल सिफत है, उसी तरह इमामत एक मुस्तकिल सिफत है, ये किसी के छीनने से छीनी नहीं जा सकती। लेकिन जो गासिब थे वो गासिब थे, किन मानों में गासिब थे, किन मानों में गासिब थे? जनाब वाला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तशरीफ लाए, वो कोई इलाका फतह करके नहीं आए थे। अहले मदीना ने हुजूर की ज़ाते गिरामी को देखा, अब ये देखा ये कि जब बाप की हैसियत से रसूल हैं तो इनसे बेहतर बाप कोई नहीं होता, जब कभी माले खदीजा ले के तिजारत के लिए जाते हैं तो इनसे बेहतर ताजिर कोई नहीं होता, मैदान में अगर लड़ना पड़े तो इनसे बेहतर जर्नैल कोई नहीं है। इंसानियत के हर शोबे में जो बिल्कुल सही कदम उठाता है, अगर वो हमारा इंतज़ाम भी संभाल लेगा तो इससे बेहतर हाकिम कोई नहीं होगा। उन्होंने हुजूर के सामने सरे अतात हम कर दिया कि हुजूर जो भी कहिए हमारे सियासी निज़ाम को भी आप चलाइए, रसूल हुकूमत करने नहीं आए थे, लेकिन अगर अवाम कहें कि आप हमारे मामलात भी ठीक कर लीजिए, हमारे झगड़े फसाद भी तय करा दीजिए, रसूल ने कहा अच्छा ये काम भी कर देंगे। ये रसूल की जिम्मेदारी नहीं है, ये लोगों की तरफ से थोपा गया एक काम है। खुशनसीबी है लोगों की कि कायनात की वो शख्सियत के जो काम करती है बेहतरीन अंदाज से करती है, वो शख्सियत आज मुयस्सर आ गई है निज़ाम सल्तनत चलाने के लिए। तो अगर मदीने के लोगों ने रसूल की ज़ात को अपना हाकिम मान लिया है तो ये उनका फ़ैसला है अपने मफाद में, रसूल की ज़रूरत नहीं है। रसूल इस तस्लीम किए जाने का मोहताज नहीं था। देखिए फिर एक कहा हुआ जुमला दोहरा दूँ, हुकूमत और नबूवत का एक फ़र्क वाज़ेह हो जाएगा। नबी मक्के में थे, खुदा के रसूल थे कि नहीं थे? रसूलल्लाह थे कि नहीं थे? जो इख्तियार जो हैसियत उनको हासिल थी मक्के के अंदर, मदीने में आके उसमें इजाफा तो नहीं हुआ? वही अल्लाह का रसूल है, वही अल्लाह से अहकामात मिल रहे हैं, लोगों तक पहुँचा रहा है, वहाँ भी पहुँचा रहा था, यहाँ भी पहुँचा रहा है, कुछ हुक्म वहाँ आए थे, कुछ हुक्म यहाँ पे आ रहे हैं। चुनांचे अहकामात को पहुँचाना रसूल की जिम्मेदारी थी, वो जिम्मेदारी रसूल अदा करते रहे, लेकिन तमाम तर मक्के में रहने में रहते हुए रसूल की शख्सियत जो कुछ हो वही मदीने में हो कोई फर्क ना आए। लेकिन क्या मदीने वालों की भी यही सूरत हाल है? जब तक रसूल नहीं आए थे, रसूल के हाथ पे बैत नहीं की थी, रसूल को रसूल तस्लीम नहीं किया था, तो सब के सब काफिर थे, सब के सब जहन्नमी थे, सबकी आकबत तबाह हो जाती। जैसे ही रसूल को रसूल माना तो अब अचानक काफिर से मोमिन बन गए, जहन्नमी से जन्नती बन गए। रसूल की हैसियत वही रही, मदीने वालों की हैसियत बदल गई। जिसने दस्ते रसालत पर बैत की गोया उसने अपने आकबत को बचा लिया, अपनी आखिरत को बखैर कर लिया,
और दुनिया के इंतजाम में भी उसको कामयाबी और कामरानी हासिल हो गई। रसूल जैसा मक्के में, जो इख्तियारात मक्के में वही इख्तियारात वही हैसियत मदीने में, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। उसके मुकाबले में हज़रत अबू बकर, मुसलमानों ने या कुछ लोगों ने मिल के फैसला किया और आपको अपना खलीफा बना लिया। जब खलीफा बना लिया तो मदीने वालों ने उनके हाथ पे बैत कर ली, यानी जो लोग उनके हामी और मददगार थे उन्होंने बैत कर ली। अब जो बैत करने से पहले हज़रत अबू बकर क्या थे, एक सहाबी थे, उस वक्त के जितने लोग थे सब सहाबी थे। उन सहाबियों में से हज़रत अबू बकर सहाबी थे, लेकिन अब सहाबी नहीं रहे, अब सहाबियों से रुतबा बुलंद हो गया, अब वो अमीरुल मोमिनीन हो गए, खलीफतुल मुस्लिमीन हो गए, हाकिम वक्त हो गए, हैसियत बदल गई ना। बैत होते ही हज़रत अबू बकर अब आम आदमी नहीं रहे, मदीने के और दूसरे लोगों की तरह नहीं रहे, अब ये VIP हो गए हैं, इसलिए कि इनके हाथ पे बैत हुई है। लेकिन जिसने बैत की है उसकी पोजीशन क्या है, पहले भी वो सहाबी था अब भी सहाबी है, पहले भी मुसलमान था अब भी मुसलमान है, उसकी हैसियत वही है। बस फर्क समझ लीजिए हुकूमत का और नबूवत का। नबूवत की बैत की जाती है तो नबी तो अपनी हैसियत को कायम रखता है, बैत करने वालों का मकाम बुलंद हो जाता है। हाकिम की बैत की जाती है तो आवाम तो अपनी हैसियत में रहते हैं, हाकिम का मकाम बदल जाता है। तो अब सूरत हाल ये है कि मुसलमानों ने रसूल की अताअत कबूल कर ली, ये मुसलमानों की खुशबख्ती थी कि उनको रसूल जैसा हाकिम मिल गया। अब रसूल के बाद अगर एक ऐसा वक्त आए कि माशरे में एक ऐसा फ़र्द मौजूद हो जो रसूल ही के अंदाज़ में हुकूमत को चला सकता हो, जो रसूल ही के अंदाज़ में लोगों को उनके हुकूक दिला सकता हो, तो आवाम को हक पहुँचता है ना कि वो इसकी अताअत कबूल करें। लेकिन अगर कुछ लोग मसंद इख्तदार पर कब्ज़ा कर लें तो इस कब्ज़े से उसकी हैसियत पर फ़र्क नहीं पड़ा, उसकी हैसियत पर फ़र्क नहीं पड़ा, वो आवाम महरूम रह गए कि अगर अली की इख्तदार मिल जाता तो निज़ाम नबूवत उसी तरह से चलता रहता। इसलिए जो गासिब है वो अली का गासिब नहीं है, वो हमारे हुकूक का गासिब है, हमारे हक़ इंतखाब का वागासिब है। बस आमीन गिरामी, तो ये समझ लीजिए कि अली का मतमय नज़र हुकूमत है ही नहीं, इसलिए अली खामोश है। अब जो लोग अली के इस मकाम को पहचानते हैं उनके लिए जाहिर है कि अली का ये तर्ज़ अमल समझ में आ रहा है, लेकिन जिनकी समझ में न भी आ रहा हो वो भी कम अज़ कम अपने इमाम का अताअत गुजार है कि जिस मसले को इमाम अपना मसला नहीं करार दे रहा उसके लिए नहीं उठ रहा, उसलिए वो क्यों उठे। अवामुन्नास खामोश हैं, वो हज़रात यकीनन मौजूद हैं जो अली का साथ देंगे, लेकिन आज साथ नहीं दे रहे। अब ज़रा से एक और बुनियादी बात को समझ लीजिए इस ज़ैल में। हमारी आपकी ज़िंदगी मुश्किल ये है कि जब हम माजी को देखते हैं तो आज के दौर से काट के उसको समझते हैं कि उस वक्त के लोग जो थे वो हमसे कोई मुख्तलिफ लोग थे, वो बड़े अजीबोगरीब किरदार के लोग थे, जिस चीज़ को ज़बान से कहते थे वही उनका अकीदा होता था, वही उनका ईमान होता था, न डरते थे न खौफजदा होते थे। जनाबे वाला ये सब आपकी खुशफहमी है। याद रखिए माजी बड़ा हसीन लगता है, लेकिन माजी का इंसान आज के इंसान से मुख्तलिफ नहीं था। कोई दौर नहीं गुजरा जिसमें ये कहा जाए कि फरिश्तों का दौर था, सब इंसान इंसान ही थे हर दौर में। उसी तरह से दुनिया की लालचें भी थीं, अगराज व मकासद उनके ज़ाती भी होते थे, कभी खौफजदा भी हो जाते थे, कभी लालच उनको बहका भी देती थी, और उसका नतीजा ये है कि जो तर्ज़ अमल आपका है वही तर्ज़ अमल उस दौर का है। बहुत कोशिश की गई कि सहाबा इकराम के तकद्दस की एक दीवार खड़ी करके कहा जाए खबरदार उनके ज़ाती किरदार पर कोई गुफ्तगू ना हो। हम ज़ाती किरदार की बात नहीं कर रहे, हम तो ये कह रहे हैं कि उनको कम अज़ कम इंसानी रवैये का तो हक पहुँचता है ना, इंसानों से बालातर तो ना करो। उनकी सूरत अहवाल ये है कि बहुत से मौक़े हैं कि जहाँ वो खौफजदा हो जाते हैं, बहुत से मौक़े हैं कि जहाँ उनको दुनिया की लालच रोक लेती है, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि खुद हमारी ज़िंदगी में क्या नहीं होता। आप देखते हैं कितने मौक़े आते हैं कि आप मसलहतों का शिकार हो जाते हैं, मैं मसलहतों का शिकार हो जाता हूँ। हुकूमतें हम इनको जाबिर समझते हैं, इनको गासिब समझते हैं, उसके बावजूद हुकूमतों के कानून की सख्ती के मुकाबले में गर्दन झुका लेते हैं,
उनकी बहुत सी ऐसी बातें जो हम नहीं मानना चाहते मान लेते हैं। जिंदगी इसी तरह गुजरती रहती है, कभी समझौते होते हैं, कभी हम अड़ जाते हैं। लेकिन अगर कभी ऐसा मौका आ जाए कि हुकूमत आपसे तकाजा करे अपने दीन को छोड़ दो, अरे जो रोज़मर्रा की चीज़ है हुकूमत कहती सड़क पे यूं चलो, ये ट्रैफिक के कवानीन हैं, आप कहेंगे ठीक है मंजूर है मैं इसी तरह से चलूँगा। वो कहती अपनी गाड़ियों की यूं रजिस्ट्रेशन कराओ, उसी तरह आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे। लेकिन हुकूमत कहे कि तुम्हारे चलने का इख्तियार जो है वो हमारे हुक्म का पाबंद है, हम जब कहें कि मुहर्रम का जुलूस इस रास्ते से ले जाओ तो अब तुम पाबंद हो इस रास्ते से ले जाओ, बताइए आप अड़ जाएंगे कि नहीं अड़ जाएंगे। अभी तक हुकूमत की इताअत कर रहे थे, अब हुकूमत के ख़िलाफ़ सफारा क्यों हो गए? बात इतनी सीधी है कि जब तक ज़िंदगी गुजर रही है कोई बुनियादी मसला खड़ा नहीं होता उस वक्त तक हमें हुकूमत की इताअत से कोई इनकार नहीं, हम निज़ाम को कायम रखना चाहते हैं। लेकिन जब दीन को ख़तरा महसूस हुआ तो अब हम लड़ने मरने पर तैयार हो गए। सब न सही एक बड़ी तादाद होगी जो इस मौके पर जान तक देने के लिए आमादा हो जाएगी, बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे देगी। तो इसका मतलब ये है कि हर इंसान हर मरहले पर लड़ नहीं जाता, अक्सर औकात समझौते करता है। हाँ जहाँ कहीं दीन ईमान खतरे में आए वहाँ पर आकर वो सबात कदम का मुजाहरा करता है। कल मैंने बार बार कहा कि जंग जमल जब हो रही है इससे पहले जितने मरहले हैं वो ऐसे हैं कि अगर समझौता कर भी लिया जाए तो फ़र्क नहीं पड़ता, ज़िंदगी गुजर जाएगी। लेकिन जमल का मैदान वो है कि या तो इधर रहने वाला अगर ये इसकी तलवार चल गई तो ये कातिल है वो मकतूल है, या उनकी तलवार चल गई तो ये मकतूल है और वो कातिल है। लेकिन ऐसी सूरत में अगर कातिल जन्नत में जाएगा तो मकतूल जन्नत से महरूम हो जाएगा। एक तरफ हलाकत है एक तरफ शहादत है। अब यहाँ आके देखो कि जब हलाकत और शहादत का मुकाबला हो रहा है फिर सहाबा किधर हैं? सवाल का जवाब हो गया ना, यही सवाल था ना कि सकीफा में क्यों नहीं बोले, वहां तो इसलिए नहीं बोले कि अली नहीं बोले। अली ने अपने हक का तज़किरा किया, बात की कि रसूल का क्या कौल था। ये देखिए एक बात अक्सर कही जाती है कि जब गदीर के मकाम पर अली से कह दिया गया था कि ये मेरी जगह पे जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है, तो अली इब्ने अबी तालिब ने ये क्यों नहीं कहा कि मुझे रसूल गदीर में बना गए थे मौला तो तुम लोग मुझे क्यों नहीं अपना हाकिम मानते? जनाबे वाला अली को भी मालूम है और रसूल को भी मालूम है कि अली की जानशीनी का मतलब अली को इन मानों में हाकिम बनाना नहीं है। मौला है लेकिन किन मानों में मौला है? जिन मानों में कुरान मजीद ने नबी को कहा कि नबी औला बिन नफूसहिम, लोगों के जानों पर नबी का इख्तियार उनसे ज़्यादा, लोगों की जानों से पर लोगों से ज़्यादा नबी का इख्तियार है। यानी अगर आपकी जान खतरे में हो तो हमारा तर्ज़ अमल होगा कि हमें इख्तियार है कि जान बचाएं, अपनी जान की हिफाजत का सामान करें। लेकिन अगर रसूल कहे कि जान दे दो तो अब हमें इख्तियार नहीं कि अपनी जान को बचाएं, अब जान दे देना है, ये नबी का इख्तियार है। रसूल कह रहे हैं कि अली तुम्हारे ज़ात पर उस तरह मौला है जैसे मैं मौला हूँ, यानी अब तुम्हारी जानों पर अली का इख्तियार ज़्यादा है। बस अब ये समझ लेना कि अली अगर कभी जान मांगे तो देने से इनकार ना करना। अब हुदूद इख्तियार इस मकाम पर आ गए हैं, ये है मौलाइयत। अगर रसूल कहते कि अली मेरे बाद मेरा मदीने का बादशाह है, मदीने का हाकिम है, जिनका मैं हाकिम हूँ उनका अली हाकिम है, तो आप हाकिम के जो मानी लेते हैं जितनी अतात उसकी करते हैं उतनी अतात अली की जाती। अल्लाह का रसूल जो मनसब दे रहा है उस मनसब के लिए कोई नाम पहले से था ही नहीं, हाकिम था सुल्तान था मलिक था वगैरह वगैरह, लेकिन इनमें से कोई नाम भी रसूल के उस मनसब पे पूरा नहीं उतरता, उसके लिए लफ्ज़ था मौला। तो अल्लाह के रसूल ने Oh!
चूंकि मुतबादिल इंतज़ाम है इसलिए मैं चाह रहा हूँ सामीन मोहतरम। इसलिए जब कभी ईमान खत्म और कुफर का मामला होगा, हक व बातिल का तसादम होगा, उस वक्त देखिए कि अली के साथ कितने हैं और अली के मुकाबले के साथ कितने हैं। यह बहुत नाजुक घड़ी थी कि एक तरफ उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा हों, दूसरी तरफ अली इब्न अबी तालिब हों। दोनों का मकाम रिश्तों के एतबार से, दोनों का मकाम जो रवायतें अब तक लोगों में मारूफ हो चुकी हैं, उन रवायतों के एतबार से, उन अहादीस के एतबार से, उन आयात के एतबार से जो इनकी तरफ मंसूब की जा चुकी हैं, अब सूरत हाल ये है कि मुसलमान ये उनके लिए ये दोनों शख्सियतें बड़ी अजीम हैं। इस मौके पर अगर ये मसला हो जाए कि इनका साथ दिया जाए या उनका साथ दिया जाए, और ये साथ किसी ज़मीन जायदाद के मसले पे ना हो, किसी दाल रोटी के झगड़े पे ना हो, किसी छोटे मोटे इशू पे ना हो, बल्कि ये साथ देना और ना देना मौत और ज़िंदगी का मामला हो, अगर ये कामयाब हो जाएँ तो दूसरों की ज़िंदगी ख़त्म, वो कामयाब हो जाएँ तो इनकी ज़िंदगी ख़त्म, मैदान जंग में तलवारें लेके एक दूसरे के मुकाबले में खड़े हैं, अब या तो हलाकत ले लो या शहादत ले लो। इस मौके पर देखो असहाब किधर गए, मैंने तफसील से बताया है और पूरे वसूख के साथ कह रहा हूँ, जाइए और जाके मांगिए कि ज़रा हमें फेरिस दिखाओ कि किस फरीक में कितने सहाबी थे। 2800 सहाबा की फेरिस कम बेश आदाद शुमार किताबों के हवाले के साथ आप हज़रात के गोश गुजार कर चुका हूँ। अगर हाफ़ज़े में महफूज ना हो तो गुफ्तगु कहीं ना कहीं महफूज होगी, वहाँ से ये आदाद देख कर, किताबों के हवाले देख कर, किताबों में देख लीजिए। अगर फिर भी आपको तलाश में ना मिले तो मैं हाजिर हूँ कि उस सारे आदाद व शुमार को तारीखी किताबों के हवाले से साबित करूँ, और उसके बाद फरीक मुखालिफ से पूछिए कि जो लश्कर सामने था उसके सहाबा की फहरिस्त बनाओ। फौरन कह दिया जाएगा तलहा और ज़ुबैर, भाई इससे आगे बात नहीं बढ़ेगी। मैंने बता दिया तलहा थे, ज़ुबैर थे, ज़ुबैर का बेटा अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर था, अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर जनाब आयशा का सगा भांजा है, बहन का बेटा है, जनाब आयशा की गोद का परवरदा है, चुनांचे बाप के बजाय उसने अपनी मुंह बोली माँ का साथ दिया। ये किसी मज़हबी बुनियाद पे नहीं था, उसूली बुनियाद पे नहीं था, सिर्फ अपने उस माँ का साथ दे रहे थे जिसने पाला था, हज़रत आयशा ने पाला था। चाहती थी कि उनका नाम भी उम्मे अब्दुल्ला लिया जाए, अब्दुल्ला की माँ अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर के नाम से पुकारी जाए, वो अपने खुशी महसूस करती थी कि मुझे इस हवाले से बुलाया जा रहा है। वो अगर रह गया है तो वो महज अली की मुखालिफत नहीं बल्कि अपनी वालदा गिरामी यानी ये मुँह बोली वालदा के उस हक़ को अदा करने के लिए कि जो बहसियत परवरिश करने वाले के उसके ऊपर आयद होता था। बाकी और किसी सहाबी का नाम बताइए, तमाम मदनी मक्की मैं पूरे वसूख से कहता हूँ आपको तीसरा सहाबी नहीं मिलेगा। कहाँ 2800 सहाबी, 2800 सहाबी जिसमें बदर के सहाबा शामिल, जिसमें मदीने के सहाबा शामिल, बैत रिजवान के सहाबा शामिल, वो तो सब अली के साथ हों और उधर कोई सहाबी ना हो तो आइंदा न कहना, कम से कम जमल तक न कहना कि यहाँ पर तुम सहाबा को मानते हो। जो सहाबा को मानता है वो अली को मानता है, जो अली को नहीं मानता वो सहाबा को नहीं मानता। अब जरा इससे आगे बढ़िए, ये एक मरहला नहीं है लेकिन हर साहब शऊर समझ सकता है कि जब जनाब आयशा जैसी मोहतरम हस्ती मौजूद हो,
उसके बावजूद वो सहाबा जब तक हुकूमतों के साथ तआवुन भी करते रहे थे, उनके हुक्म के ऊपर जाके सरहदों पे लड़ते भी रहे थे, मुसलमानों के हिफाजत के लिए अगर कोई जंग थी उसमें हिस्सा लेते रहे थे, कोई एतराज़ की बात नहीं। लेकिन जब हज़रत आयशा के मुकाबले में अली नज़र आए तो अब सहाबी फैसला कर रहे हैं कि चाहे उधर कितनी बड़ी शख्सियत क्यों ना हो, अली का साथ देना हलाकत के सिवा कुछ और नहीं। अगर हज़रत आयशा जैसी शख्सियत का लोगों ने साथ नहीं दिया हज़रत अली के मुकाबले में, तो हज़रत अली के मुकाबले में माविया इब्ने अबू सुफियान का साथ कोई क्यों देता। जंगे सिफीन में क्या इम्कान था कि उधर सहाबा पाए जाते। 90,000 की फौज है अली की, 90,000 की फौज है अली की, 1,25,000 के करीब फौज है हाकिम शाम की। सिफीन के मैदान में ये दोनों फौजें एक दूसरे के मुकाबले में जमा हैं। जाइए 1,25,000 के मजमे में तलाश कीजिए, तेज तरीन रोशनी लेके जाइएगा, कोई सहाबी ढूंढिए तो सही। हाँ, अली के साथ क्या सूरत हाल है। फिर आसम कूफी का हवाला दूँ, नहीं सीरत हल्बिया की बात करूँ, ज़्यादा मुस्तनद किताब है। उसने कहा कि अली इब्ने अबी तालिब जब मदीने से निकले थे, अभी जंग सिफीन नहीं हो रही, मदीने से निकले थे तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के साथ जो जमात रवाना हुई थी उसमें 400 असहाब अली के साथ थे। मदीने से निकले हैं यानी अभी यूँ समझिए कि दारुल हुकूमत तब्दील हो रहा है, 400 आदमी साथ हैं। जंग जमल तक इनमें बहुत बड़ी तादाद का इजाफा हो गया और बहुत से और सहाबी पहुँच गए कूफे के अंदर। दारुल हुकूमत वहाँ चला गया ना, आपके यहाँ भी एक ज़माने में कराची से दारुल हुकूमत तब्दील हुआ था तो पहली खेप में चंद सौ आदमी आए थे, फिर उसके बाद दूसरी खेप और तीसरी खेप, और ये सिलसिला जारी रहा था कि सारा सेक्रेटेरिएट वहाँ से यहाँ आ गया, इस्लामाबाद आ गया। तो ये तरतीब वार तबादला होता है। दारुल हुकूमत में एकदम से मदीना खाली नहीं हो गया था। 400 सहाबी तो अली के साथ आए थे, जो लोग यहाँ आए 400 वो थे। उसके बाद जंग जमल तक जो चंद महीनों के अंदर हुई है, अब अली इब्ने अबी तालिब के साथ सहाबा की तादाद 2,800 हो गई जो जंग जमल में अली के साथ है। 25 असहाब अली इब्ने अबी तालिब के साथ जंग में जाम शहादत उन्होंने नोश किया है। 25 असहाब जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की हैं। जंग जमल में शहीद होने वाले 25 सहाबी हैं। सिर्फ शहीद होने वाले 25 सहाबी हैं, बचने वालों की बात नहीं कर रहा। तुम इनके बराबर ही मुकाबिल की फौज में दिखा दो। इन्होंने तो अली की खातिर जान दी ना, अगर अली को हक न समझते और ये जान यहाँ पर हक न समझते हुए जान देते तो हलाकत की मौत मरते ना। लेकिन सहाबाए कराम की मौत को हम हलाकत नहीं कह सकते, वो शहादत है। लेकिन अली के झंडे तले मुकाबले में कोई नहीं है। एक सहाबी तलहा इब्ने उबैदुल्लाह, जो तलहा ज़ुबैर दो आदमी हज़रत आयशा के साथ थे, उसमें ज़ुबैर तो मैदान छोड़ के चले गए थे जो मैंने कल तफसीलात अर्ज़ की, तलहा रह गए थे। तलहा को मरवान इब्ने हकम ने अपने तीर से उसी फौज के आदमी ने मारा, लेकिन वो मैदान के अंदर मारे गए। वो जो मारे गए तो वो अपने फौजियों के हाथों मारे गए। अगर अली के फौजियों के हाथों मारे जाते तो मैं बेदरेग उनकी आकबत के मुतालिक फैसला सुना सकता था। ये तो कहिए कि उसी फौज के आदमियों ने मारा, अब हो सकता है कि उसका ये अमल जालिमाना अमल हो और ये मजलूम मारे गए हों। वरना अगर अली के तलवार से मारा जाता तो अली के तलवार से मारे जाने वाले का एक ही मकाम है। अब जंग सिफीन हुई है, वहां तो तलहा ज़ुबैर नजर आ रहे हैं, यहां बताइए कौन सा सहाबी है। बाद में आपको बहुत से लोग नजर आएंगे दाल रोटी के चक्कर में, बहुत से सहाबा आ जाएंगे, कोई वजारत इत्तलात संभालेगा, कोई वजारत मजहबी उमूर संभालेगा, वो अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ अपनी अपनी खिदमतें सर अंजाम देंगे, हदीसें तैयार करके हुकूमत की सहूलत के लिए फराहम करेंगे। मैदान जंग में जहाँ जान देने का मामला, जहाँ जबान से साथ देना मकसूद हो तो जबान हाजिर है। जितने को कौल सुना दूँ, रसूल के इरशादात तुम तक पहुंचा दूं कि जिससे तुम्हारी हुकूमत को तकवियत मिल जाए, लेकिन मैदान जंग के अंदर मुझे सहाबी दिखाओ। और जब कोई सहाबी ना हो तो अली की फौज में आना। वहां बदर के 70 असहाब थे,
यंगे जमल में बदर के 70 अफराध थे, अगर आजाद शुमार याद है ना जो कलर्स किए थे, 70 अफराध थे जो अली के साथ थे, 70 महाजरीन में से 53 मदीने वालों में से। अब यूं कहिए कि बचे खुचे भी बदर के सहाबा जमा हो गए और जंग सिफीन में अली के झंडे तले 80 बदरी सहाबा हैं। सफ़े हस्ती पर बदर के 313 में से अब एक फर्द भी ऐसा मौजूद नहीं है जो अली की फौज में शामिल ना हो। अब क्या इन सब बदर के सहाबा से इनकार कर दोगे? अगर सहाबा परस्त हो तो फिर आओ फैसला देख लो कि बदर के सहाबा क्या फैसला कर रहे हैं। वो अली की फौज में शामिल हैं, और फिर छोटे मोटे सहाबा नहीं। अब एक एक के नाम क्या लूं, कल 2-3 सहाबा का तारुफ कराया था। यहाँ अली इब्न अबी तालिब के साथियों में हुज़ैफ़ा यमानी हैं। हुज़ैफ़ा यमानी साहब सिर रसूल हैं, रसूल के राज के मालिक कहलाते हैं। अब वो वाक़ा क्या अर्ज़ करूँ कि किसके हवाले से वाक़ा है, जैसे शहादतैन थे जनाब इब्न साबित के जो शहादतैन कहलाते थे, उनका वाक़ा कल अर्ज़ किया। ये हुज़ैफ़ा यमानी साहब सिर रसूल मदाइन में हज़रत सलमान फ़ारसी के कब्र मुबारक के साथ, आज भी जनाब हुज़ैफ़ा यमानी की कब्र मौजूद है और वहाँ पर यह तख्ती लगी है साहब सिर रसूल, रसूल के राज को रखने वाला। ये राज क्या थे, ये राज क्या था? रसूल के कत्ल की एक साजिश की गई थी। जंग तबूक से वापस आ रहे थे, बहुत इख्तसार से अर्ज़ कर रहा हूँ, जंग तबूक से आ रहे थे, आपको कत्ल करने की कोशिश की गई। कोशिश ये थी कि ऊँट को भड़का के किसी घाटी के अंदर गिरा दिया जाए, हुजूर उसके ऊपर सवार हैं वो भी गिर जाएंगे, शहीद हो जाएंगे, नऊज़ु बिल्लाह। ये एहतमाम था। जब वो बढ़े, कोई 16 या 17 आदमी थे जो आगे की तरफ बढ़े, तो उस वक्त हज़रत हुज़ैफ़ा यमानी रसूल की नाके की ऊँटनी की लजाम पकड़े हुए थे, और उन पीछे की तरफ हज़रत अम्मार यासर थे। जब ये आगे बढ़े तो हज़रत अम्मार यासर ने अपने नेज़े, हज़रत हुज़ैफ़ा यमानी ने अपने नेज़े से इन लोगों को रोकना चाहा, कब्र इसके कि ये ऊँट को भड़का पाएँ। इतने में आसमान पे बिजली चमकी तो ये परेशान हो गए हमला आवर, मुँह पे कपड़ा लपेट के आए थे, लेकिन मुजरिम के दिल में चोर होता है। उन्होंने कहा कि बिजली चमकी कहीं हम पहचान न लिए जाएं, फौरन मैदान से भाग खड़े हुए तो रसूल ने हुज़ैफ़ा को मुखातिब किया, हुज़ैफ़ा आओ तुम्हें बताऊँ इनमें से एक एक का नाम, आओ इनके नाम बताऊं, लेकिन इन नामों को जाहिर न करना। हम मैं सत्तारुल अय्यूब का भेजा हुआ पैगंबर हूं, अगर अल्लाह पसंद नहीं करता तो मैं भी पर्दा रखूंगा जब तक ये खुद अपना पर्दा न चाक कर दें। रसूल ने नाम बताया। सारी जिंदगी बहुत से जय्यद साहबा ये पूछा करते थे कि हुज़ैफ़ा ज़रा वो फ़रिश्तों में बताओ कौन कौन उसमें शामिल है। हज़रत उमर तो पूछते पूछते यहाँ तक आगे बढ़ गए कि उन्होंने पूछा कि उसमें मेरा नाम तो नहीं लिया गया था। ये हुज़ैफ़ा यमानी जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के लश्कर में, कैफियत ये थी कि जब जनाब अमीर शहर कूफा में दाखिल हुए तो ख़बर सुनी। हुज़ैफ़ा यमानी उस ज़माने में कूफे में रह रहे थे, बीमार थे, जैसे ही सुना कि अली आ रहे हैं ऐसा लगा कि जैसे बीमारी नहीं ख़त्म हुई, जवानी वापस आ गई। उठ के खड़े हो गए, अगर अली आ रहे हैं तो अब मैं बिस्तर पर लेटा नहीं रह सकता, अली का साथ दूंगा। यह है सहाबी का तर्ज़ अमल, यह है सहाबी का अंदाज़ ज़िंदगी। चुनांचे सहाबा इकराम साथ हैं, और इन सहाबा में अली के साथ एक ऐसा सहाबी है कि जो इस जंग के अंदर मेयारे हक व बातिल बना हुआ है। रसूल ने कभी कहा था उस सहाबी से, और इतना वाज़े तौर पे कहा था, एक दफ़ा नहीं बार बार कहा था, अम्मार यासर तुम गरोह बागी के हाथ से मारे जाओगे, तुम्हें एक बागी गरोह कत्ल करेगा इस हालत में कि तुम उसे अपनी तरफ दावत दे, जन्नत की तरफ दावत दे रहे होगे और वो तुम्हें जहन्नुम की तरफ खींचना चाहेगा, उस गरोह के हाथ में मारे जाओगे। जब तक हज़रत अम्मार यासर अली इब्न अबी तालिब की फ़ौज में शामिल रहे जंग सितीन में, उस वक्त तक कुछ लोग कमज़ोर दिल वाले ये फैसला नहीं कर पा रहे थे कि अली हक़ पे हैं
या शाम से आई हुई फौजें हक में हैं, लेकिन जब हमारे यासर शहीद हो गए तो सब ने कहा कि अब अली के हक में होने पे कोई शुबा नहीं रहा। सोच लीजिए किस पाए का सहाबी है कि अली के हक होने की निशानी बन जाए। वो हमारे यासर है, वो अली के साथ है और जाम शहादत पीता है। और अली के फौज में जहाँ मैंने अर्ज़ किया कि 80 बदरी असाब थे, ये भी आसम कूफी के हवाले से अर्ज़ कर रहा हूँ कि 80 असाब सिर्फ बदर के थे और 800 सहाबी वो थे जो जनाब अमीर जो जनाब रिसालत माब के दस्त मुबारक पर रिजवान वो उस दरख्त के नीचे बैत कर चुके हैं। बैत रिजवान के अफराद वो मौजूद हैं, वो अली की फ़ौज के अंदर शामिल हैं। और इसके बाद अली की फ़ौज में जितने बाकी अफराद हैं, 90,000 की फ़ौज थी, 90,000 में से ये चंद हज़ार सहाबा इकराम को निकाल कर बाकी जितनी फ़ौज है वो ताबेईन की फ़ौज है। ताबे वो हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नहीं की है लेकिन उन्होंने सहाबा की ज़ियारत की है। तो अली इब्न अबी तालिब के फ़ौजी हैं, इन सहाबियों के साथ हैं, तो ये सब की सब ताबेईन हैं। और लेकिन सिर्फ ताबेईन कह देने से इनका मकाम समझ में नहीं आएगा, ताबेईन में भी वो ताबेईन कि जो सिलसिला ताबेईन में अफजल तरीन ताबेई हैं। कौन है अफजल तरीन ताबेई? यमन की एक शख्सियत थी, नाम अवैस करनी था, अहद रसालत में बड़ी आरजू थी कि काश मैं खिदमत रसूल में हाजिर हो सकता। एक दफ़ा आए भी मदीने आए लेकिन मदीने में हुजूर न मिल सके। ये माँ से वादा करके आए थे कि मुझे फौरन पहुँचना है, इसलिए बग़ैर ज़ियारत किए हुए चले गए। लेकिन रसूल आए तो दाखिल होते ही कहा कि मुझे यमन से मोहब्बत की खुशबू आ रही है। यह वैसे करनी वो हैं कि हज़रत उमर की ज़बानी, हज़रत अली की ज़बानी अवैसे करनी को रसूल ने सलाम भेजा था। यह वैसे करनी न मालूम कहाँ से सफ़र करते हुए आए, अली की फ़ौज में शामिल हुए और जंग सिफीन में जाम शहादत नोश किया, जहाँ हमारे यासर की कब्र है रक्का के मकाम पर, जहाँ हमारे यासर की कब्र है वहीं पे अवैसे करनी की कब्र है। कामिल तरीन सहाबा भी अली के साथ, बेमिसाल ताबेई भी अली के साथ। अब बताओ कि सहाबा को कौन मानता है? याद रखिए कि जो इस वक्त अली के मुकाबिल का नाम भी इज्जत से लेगा वो साहबाई का दुश्मन होगा, वो साहबा कराम का दुश्मन होगा, इसलिए कि साहबा कराम तो अली के साथ हैं। जनाबे वाला ये जुमला कह के आप चाहते हैं कि दुनिया को बेवकूफ़ बना दें, ये साहबा को नहीं मानते। जनाब साहबा को वो नहीं मानता जो उसका साथ नहीं दे रहा है जिसका साथ साहबा दे रहे हैं। तारीख को नए अंदाज से देखिए और अब जाके दुनिया से सवाल कीजिए, तुम जो साहबा साहबा करते रहते हो बताओ तुम्हारे पास कौन से साहबी हैं जो इन मकामात पर नज़र आए जहाँ जान का सवाल था, जहाँ मौत और ज़िंदगी का सवाल था, जहाँ हलाकत और शहादत का मसला था। अरे ये तो मंजिलें तय हुई 60 साल के बाद, हुजूर के दुनिया से जाने के तकरीबन 50 साल के बाद वाक़ा करबला हुआ। अब वक्त नहीं है कि बहुत तफसील बयान करूं, बस इशारा कर दूं, अगर ज़रूरत पेश आई तो सारी तफसीलात अर्ज़ करूंगा। इमाम हुसैन सलाम के असाब में 72 आदमी हैं, 72 बहुत बढ़ा लीजिए, 100 के करीब हो जाएंगे शहादा की तादाद, 131 ज़्यादा से ज़्यादा शहीद जो हैं इसमें। वो 72 का अदद क्यों है और 131 क्यों कह रहा हूँ ये सब बहसें इस वक्त छोड़िए, ये ज़्यादा से ज़्यादा जितना बढ़ा सकते हैं बढ़ा लीजिए आप। उन अफराद में हुजूर को दुनिया से पर्दा किए हुए 50 साल गुजर चुके हैं, 11 हिजरी में हुजूर का विसाल हुआ, 61 हिजरी में वाकया करबला हो रहा है, 50 साल गुजर चुके हैं, कितने सहाबी जिंदा रह गए होंगे? करबला में इमाम हुसैन सलाम ने एक हवाला दिया था तो 3 सहाबा का नाम लिया था। अब हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी, हज़रत ज़ैद इब्न अरकम, हज़रत सहेल इब्न साद साहिदी, इन 3 का हवाला दिया था कि ये सहाबी मौजूद हैं, इनसे भी जाके पूछ लो कि रसूल ने मेरे मुताबिक क्या कहा है। ये तो 3 जलील कदर सहाबा थे, लेकिन अब हुसैन के साथ जो सहाबी होंगे वो क्या मुमकिन है कि सहाबी हों? एक नहीं, 2 नहीं, कम से कम 7 ऐसे अफराद हैं
जिनकी रवायत करदा हदीसें हदीसों की किताब में मौजूद हैं सहाय सित्ता में, इन सहाबा में से कई शख्सियतें जिनसे हदीस ली गई है, जनाब अब्दुर्रहमान इबन हारिस अंसारी, ये हदीस गदीर के रावियों में से हैं, शोदाए करबला में से एक हैं। जनाब मुस्लिम इबन औसजा ये भी रावी हदीस हैं, ये भी सहाबियों में मौजूद हैं। जवाब जनाब हबीब इबन मज़ाहिर ये भी सहाबियों में मौजूद हैं। सात सहाबी हैं जो करबला में इमाम हुसैन सलाम पे अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं, सात सहाबी। हुसैन की इस मुख्तसर सी फौज में सात सहाबी हैं, ज़रा यजीद की पूरी फौज में एक सहाबी दिखा दो। 30,000 का कम से कम लश्कर है, एक सहाबी दिखा दो। अगर सहाबी हुसैन के साथ हों 50 साल के बाद, अब अगर कोई सहाबी रह गया है तो बूढ़ा कमर झुकी हुई या सगीर हुसैन सहाबी। इस दौर में भी जब सहाबियों का काल पड़ चुका है, कहत पड़ चुका है, उस दौर में भी हुसैन को 7 सहाबी जान कुर्बान करने के लिए मिल जाएं, तो अब सोच लो कि सहाबियों का फैसला क्या है और तुम्हारा फैसला क्या है। अब आइंदा ये ना समझना कि सहाबा और हैं अहले बैत और हैं, तुम 2-3 नाम के अलावा किसी का जिक्र नहीं कर सकते कि जो इनके मुकाबिल नज़र आते हैं। तुम्हारी सहाबियत 2-3 नामों पे ख़त्म हो जाती है। हम सहाबियत से उस पूरे गरोह को मुराद लेते हैं जिनको तुम उसूलन सहाबी मानते हो। उन्होंने हर दौर में अली का साथ दिया, अली के फरजंदों का साथ दिया, अहले बैत का साथ दिया, हुक्म इलाही से उन्होंने सरताबी नहीं की। इसीलिए हम कहते हैं कि हम सहाबा को नहीं मानते, उनको मानते हैं जिनको सहाबा मानते हैं। बस आमीन मोहतरम, ज़हमतें ख़त्म, सिलसिले कलाम अपनी आखिरी हदों तक पहुँच गया। आज उस घर में चलिए जिस घर में क़यामत का समा है, उस अली को याद कीजिए जिसके लिए सहाबा अपनी जानें कुर्बान करते रहे थे। आज अली अपने नबी के दीन पर अपनी जान कुर्बान करने जा रहा है। कल की सुबह थी वो क़यामत की सुबह जब कूफे की गलियों में सदा गूंजी, अमीरुल मोमिनीन मारे गए, अरकान हिदायत मुनहदम हो गए, जिब्राइल ने सदा दी थी। कूफे के गली कूचों में आवाज़ गूंजी, घरों में बैठे हुए लोग मस्जिद की तरफ तेज़ी से भागे। यूँ तो नमाजियों के आने का वक्त था, लेकिन ये वकूआ नमाज के मुकर्रा वक्त जमात के कायम होने से कुछ देर पहले रूनुमा हुआ था। नवाफिल सुबह पढ़ रहे थे जनाब अमीर, जब आपके ऊपर कातिलाना हमला हुआ है, तो ऐसी सूरत में अभी नमाजी अपने घरों में थे, इस आलम में लोग भागने लगे, चले मस्जिद की तरफ। इस मौके पर एक सहाबी अली इब्ने अबी तालिब, उसका वो खुद रवायत करता है कि मैं सहरी के बाद बिस्तर पर लेट गया था, अभी इरादा था कि सुबह की नमाज के लिए मस्जिद में जाऊंगा कि अचानक मेरी जौजा ने बाजू हिलाया और आवाज़ दी कि सो रहे हो, अरे मस्जिद से रोने की आवाज़ें आ रही हैं, जाओ ज़रा खबर लो कि मौला पे क्या गुजरी। वो उठे और उठ के अब शोर की आवाज़ें आ रही थीं, घबराए, जल्दी से मस्जिद की तरफ चले। क्या देखा कि एक शख्स मस्जिद की तरफ से भागा चला आ रहा है, एक शख्स मस्जिद की तरफ से आ रहा है। इन्होंने रोका, इन्होंने पूछा कि कुछ खबर है मस्जिद में क्या हुआ, अली इब्न अबी तालिब की कोई इत्तला है। उसने कहा मैं नहीं जानता, मैं कहीं और से आ रहा हूँ। ये कह के चाहता था कि निकल जाए कि उसकी निगाह पड़ी कि उसके कमर से जो तलवार बंधी हुई उससे लहू टपक रहा है। इसने बेसाख्ता उसको पकड़ लिया कि तू मौला पे कातिलाना हमला करके आया। इतने में कुछ और लोग पहुँच गए, सब ने उसको बाजुओं से पकड़ा। अब ये इब्ने मुलजिम था जो कत्ले अमीरुल मोमिनीन करने के बाद भागने की कोशिश कर रहा था, ये सब की सब इसको बाजुओं से पकड़े हुए लाए। अब क्या किया गया, चूँकि ताकतवर इंसान था, काबू में करने के लिए इसको रस्सियों से जकड़ दिया गया। अब इसको खींचते हुए लेके चले बाब किंदा मस्जिद कूफा में, एक दरवाज़ा है, उस दरवाज़े से इसको लेके दाखिल हुए। यहाँ कैफियत यह है कि अली के पास इमाम हसन पहुँच चुके हैं,
इमाम हसन को अली ने मुसल्ले में खड़ा कर दिया है, बेटा पहले नमाज ख़त्म करो उसके बाद बाप का हाल पूछना। तारीख की अजीब गरीब नमाज है कि मुसल्ले इमामत में बेटा नमाज पढ़ा रहा है और बाप ज़मीन पर बैठा ज़मीन की खाक उठा उठा के सर में डाल रहा है, लहू जारी है, रीशे मुबारक खून से तर है। ये इमामत का दिल था कि जो इस मौके पर नमाज की को तरजीह दे, और ये इमाम ही था जो ऐसे मौके पर नमाज पढ़ा दे। ये आम इंसान के बस की बात नहीं थी। नमाज ख़त्म की इमाम हसन ने, बाबा ये हाल किसने किया, बेटा अब इसकी परवाह न करो, अभी मेरा कातिल गिरफ्तार करके लाया जाएगा, बाबे किंदा से लाया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी, देखा लोग इब्ने मुलजिम को लिए चले आ रहे हैं, आने वाले लोग उसको तमाचे मार रहे हैं, उसके मुंह पे थूक रहे हैं। तूने मौला को कत्ल कर दिया, अमीरुल मोमिनीन को कत्ल कर दिया। एक मरतबा निगाह अली उठी, सामने कातिल को देखा, जकड़ा हुआ रस्सियों से कातिल, फौरन हुक्म दिया इसके बाजू खोल दो, इसके बाजू खोल दो। जो लोग आगे बढ़ बढ़ के उस पर हमले कर रहे थे, उसे मार रहे थे, उस पर थूक रहे थे, कहा खबरदार इसको मारना नहीं, इसको तमाचे न मारो, इस पर थूको नहीं, ये मेरा कातिल है ना, अगर मैं जिंदा रहा तो इसका फैसला मैं करूँगा, इसके बाजू खोल दो। मैं कहूँगा मौला इससे ज़्यादा शकी शख्स कौन होगा जो आप जैसे इमाम से दुनिया को महरूम कर रहा है, कितना बड़ा जालिम है। मौला अगर इसके साथ ये सलूक किया जाए तो मामूली चीज़ है, ये तो सलूक मामूली है। मोमिन का तो दिल चाहता होगा कि इसकी बोटियाँ नोच दे, जितना भी ज़्यादा हो सके इसके साथ जबर का मुजाहरा करे। लेकिन अली कहेगा कि नहीं, तुम्हें नहीं मालूम इस्लाम के शरीयत के कवानीन की पाबंदी कराना मेरा काम है, ये मेरी जिम्मेदारी है कि शरीयत की पाबंदी कराऊं, जो कुछ कैदी के साथ सलूक होना चाहिए उसकी हदूद में मुतय्यन कर रहा हूं। और फिर उसके साथ साथ अली कहेंगे तुम नहीं जानते ये जो कुछ मैं कह रहा हूं, इसमें जहां इस्लाम के कवानीन का ऐलान है वहां कूफे वालों को कुछ सबक भी सिखाना है। देखो मेरा कातिल है, मुझे गवारा नहीं कि उसके बाजू बंधे हुए हों। दुनिया का शकी तरीन फर्ज है, मुझे गवार नहीं कोई इसको तमाचे मारे। एक कूफे वालों कभी मेरी बेटियां तुम्हारे बाजारों में लाई जाए तो देखना बाजू बंधा हुआ ना हो, मुंह पे कोई तमाचे न मारे। ए हुकूक इंसानी के मुहाफिज अली, ए हुकूक इंसानी के मुहाफिज अली, यकीनन आपने हमें बता दिया कि कैदियों के साथ क्या सलूक करना चाहिए, लेकिन मौला अभी जो आगे आने वाले मरहले हैं उस पर भी तो कुछ सबक दे के जाइए। घर में एक बेटी है जो इंतज़ार कर रही है, ऐसी हालत में जब बाप की कैफियत देखेगी तो उसके दिल पे क्या गुजरेगी, ऐसे दिल को सहारा कैसे दिया जाता है, इसकी तकबीयत कैसे की जाती है। अली कहेंगे तुम्हें पूरे आदाब सिखाऊंगा, दाखिल होने से पहले ख़ास तौर पर कहा हसन ज़रा ये जितने लोग पीछे आ रहे हैं ना इनसे कहो चले जाएं, चले जाएं, कहीं मेरी ज़ैनब सामने ना आ जाए। मालूम हुआ कि अगर किसी के अहले हरम हो तो उनका एहतराम बसूरत वाजिब होता है, उनकी बेअदबी ना होने पाए, वो बाहर ना निकलने पाए। मौला आपका ये सारा एहतमाम दुनिया बिल्कुल भूल गई, जब हुसैन शहीद हुए तो खबर देने वाले कैसे आए, किस अंदाज से खैमे में आए। बुजुर्गाने गिरामी, यहाँ तो ज़ैनब उम्मे कुलसूम को तसल्ली देने के लिए हसन भी मौजूद थे, हुसैन भी मौजूद थे। बहनों ना घबराओ, हम मौजूद हैं बाप की जगह। ज़रा उस बच्ची को देखिए, 4 साल की बच्ची है, दरे खैमा पे खड़ी है, उसे बाबा के मरने की खबर कैसे दी जा रही है। कोई सर पे हाथ नहीं रख रहा, कोई चेहरे पे जो मोहब्बत से शक्कत से उसकी पूछ पे हाथ नहीं फेर रहा। क्या हुआ, किसी ने तमाचा मारा, किसी ने कानों से गोशवारे सीने, बच्ची हैरान हैरान नजरों से देख रही है। अरे ये सब क्या हो रहा है, जमाना कह रहा सकीना समझ ले, यतीमी इसका दाम है।